أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك سارة أهل القرآن؟ الحمد لله الحمد لله وما توفيقي إلا بالله. آج پھر ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں اور زندگی ایسے ہی گزرتی جاتی ہے. دن گزرتے ہیں, مہینے گزرتے ہیں, سال گزرتے ہیں, انسان پیدا ہوتا ہے اور ایک دن اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے. یہ سفر اتنی جلدی گزرا کہ پتہ ہی نہیں چلا کہ کیسے یہ امہات المومنین کو جاننے کا سفر, اپنی ماؤں کو پہچاننے کا سفر کب شروع ہوا اور آج اختتام پذیر ہو رہا ہے. علم سے زیادہ سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہوتی ہے وہ عمل ہوتا ہے. اس سفر میں اگر ہم نے کچھ بھی چیزیں سیکھی ہیں تو یہ سفر ہمارا کامیاب رہا, لیکن اگر اس سفر سے گزرنے کے بعد بھی ہمارے اندر کوئی چینج نہیں آیا اور ہم وہاں پہ ہی کھڑے ہیں جہاں پہ پہلے کھڑے تھے, تو پھر اس علم کا کوئی فائدہ نہیں. ہمیشہ ہر سفر کے آغاز میں اپنے ایمان کا تزکیہ کیا کریں کہ میں کہاں پہ سٹینڈ کرتی ہوں. اور جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ہم نے فلانا کورس کیا یا فلانی کلاس کی تو میں دیکھتی ہوں کہ اس کے بعد میرے اندر کتنی پروگرس آئی ہے. اگر پروگرس آئی تو یہ سفر, یہ کلاس, یہ کورس یوزفل تھا, لیکن اگر پروگرس نہیں آئی تو ہم نے صرف اپنا وقت ہی ضائع کیا, اپنا وقت ہی لگایا. الحمدللہ جتنے رسپانسز مجھے آپ لوگوں سے ملے, جتنا فیڈ بیک مجھے ملتا ہے اور جو میں بہت سی بچیوں کی آنکھوں میں دیکھتی ہوں, مجھے پوری امید ہے کہ اس سفر کا جتنا فائدہ مجھے ہوا ہے آپ سب کو ہوا ہوگا. اور ہماری یہ دعا ہونی چاہیے کہ یہ سفر میں ہم نے جتنی باتیں سیکھی ہیں اس کو ہم نے بھولنا نہیں ہے, اس کو ہم نے اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کرنا ہے, اس باتوں کو یاد رکھنا ہے. جو شادی شدہ ہیں انہوں نے اپنی زندگی کو آگے کیسے لے کے چلنا ہے یاد رکھنا ہے, جن کی شادیاں ہونے والی ہیں انہوں نے کیسے آگے اپنی زندگی میں اپنے ہم سفر کے ساتھ زندگی گزارنی ہے, کیس کیا رول ماڈل ہماری مائیں تھیں, ان باتوں کو یاد رکھتے ہوئے اپنی زندگیوں کا آغاز کرنا ہے. ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے گا, ہم نے کفر سے, برائیوں سے, بری عادتوں سے نفرت کرنی ہے, لیکن کافر سے, کسی انسان سے نفرت نہیں کرنی. کیونکہ کس کا دل کب بدل جائے, کس کو اللہ کس وقت ہدایت دیتے, یہ ہمیں نہیں پتا. ہم میں سے جتنے لوگ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, جتنے آن لائن والے بھی ہیں, ہم میں سے کوئی خطاؤں سے پاک نہیں. ہمیشہ استغفار کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ تو ہم سے اتنا پیار کرتے ہیں, وہ رحمان ہے اور وہ رحیم ہے, اور اس پہ اتنا پیار آتا ہے جب بھی بندہ یہ سوچتا ہے کہ میں نے غلطی کی لیکن میں واپس جاؤں گا تو کوئی امکان نہیں ہے کہ وہ مجھے معاف نہیں کرے گا. چاہے بڑی سے بڑی خطا ہو جائے وہ مجھے معاف کر دے گا. تو ہمیشہ اس کے حضور جھکا کریں, توبہ کیا کریں, دوسروں کے عیبوں پہ پردہ ڈالا کریں, تاکہ انشاءاللہ کل جب ہم اس کے حضور حاضر ہوں گے تو ہمارے عیبوں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پردہ ڈال دیں. تو اپنے لیے زندگی آسان بنائیں, اپنے ارد گرد کے لیے, لوگوں کے لیے زندگی آسان بنائیں, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا سب سے فیوریٹ پتہ ہے کون ہوتا ہے؟ جو مخلوق کے لیے آسانیاں کرتا ہے. تو کسی کے لیے آسانی کیوں کریں؟ اس پہ احسان چڑھانے کے لیے نہیں, اپنے آپ کو اچھا پروف کرنے کے لیے نہیں, بلکہ اس لیے کہ میرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق ہے, امت محمدیہ میں سے ہے, نہیں بھی ہے تو ایک انسان تو ہے نا. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ سب کے لیے آسانی کرنے والا, خیر کرنے والا بننا ہے, تاکہ جب ہم اس دنیا سے جب رخصت ہوئیں تو لوگ شکر نہ کریں کہ چلی گئی ہے, بلکہ روئیں, آپ کو یاد کریں, آپ کے لیے دعائیں کریں. اس سفر میں سب سے امپورٹنٹ بات جو میں نے سیکھی کہ اگر ارلی ایج میں ہی پتہ چل جائے کہ آپ کے رول ماڈلز کون ہونے چاہیے تو زندگی کی ڈائریکشنز بہت سیدھی ہو جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ شیطان سے ہمیں دور رکھے, اپنے نفس سے ہمیں بچائے. ہونے کو تو بہت کچھ جانتے بوجھتے بھی ہو جاتا ہے,
लेकिन अगर ये बातें हम शुरू से इंग्रेव कर दें, जैसे कहते हैं ना घुट्टी में डाल देना, बच्चों की घुट्टी में डाल के बता दें भाई तुम्हारी माँ की क्या शानो शौकत थी, तो गलत काम करते हुए वो भी तो सोचेगा ना कोई बंदा कि मैं अपने माँ बाप को शर्मिंदा तो नहीं कर सकता। और बींग मुस्लिम्स हमारा ईमान भी तो गायब है, हमने आखिरत में अल्लाह सुबहान तआला के सामने हाजिर होना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर होना है, अपनी माओ से मिलना है। तो माँ से भाग भाग के और खुशी से कौन सी बच्ची मिलेगी जो कहेगी मैंने फॉलो किया था, मैंने फॉलो किया था, मैं आपको याद करती थी और आपको याद करके ना मैं आपको ये वाला काम करती थी। तो हमने अपनी माओ की सीरतों से इतना कुछ सीखना है और इसको एब्जॉर्ब रखना है। आज की नशिस्त का बाकायदा आगाज करते हैं। रब्बी इश्राहली सदरी वयसरली अमरी वाहलुल उकदतम मिन लिसानी यफकहू कौली रब्बी जिदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फकिहना फिद्दीन اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم علمني رشدي وأعذني من شر نفسي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين। आज हम अपनी जिन माँ के बारे में पढ़ेंगे वो हैं उम्मुल मोमिनीन सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा। ये हमारी वो माँ है जिनकी सबसे आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शादी हुई, और ये वो माँ है जो सबसे आखिर तक जिंदा रही, यानी सबसे आखिर में इनकी वफात हुई। इनका नाम था बर्रा, और हमने पहले बहुत सी नशिस्तों में ये पढ़ा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई भी नामुनासिब नाम होता था उसको क्या कर देते थे, चेंज कर देते थे। और हमें ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि अगर किसी का नाम सही नहीं है या किसी भी एज टाइम में आपको पता चलता है कि इस नाम का मतलब सही नहीं है, हम उसको चेंज कर सकते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका नाम बदल कर मैमूना रखा था। लफ्ज मैमूना यमन से मुश्तक है और उसके मानी है बरकत, और मैमून और मैमूना के मानी मुबारक के हैं। कितना खूबसूरत नाम है बरकत। और मैं सोच रही थी कि हमारी एक बच्ची है उसका नाम भी मैमूना है, कि उसकी वजह से उसके घर में कितनी बरकतें होंगी, कि मैमूना उसको जब बुलाते होंगे तो बरकत ही बरकत नाजिल होती होगी। नामों का बहुत असर होता है, सोच समझ के नाम रखें। सिलसिला नसब देखें तो मैमूना बिनते अल हारिस बिन हुजन बिन बहीर बिन हजम बिन रुएबा बिन अब्दुल्ला बिन हलाल बिन आमिर बिन सासा बिन माविया बिन बकर, और इनका ताल्लुक कबीला कुरैश से था, यानी कुरैशियां थी। वालिदा का नाम जो था वो हिंद बिनते औफ था, और वालिदा की तरफ से नसबनामा देखें तो हिंद बिनते औफ बिन जुबैर बिन अल हारिस बिन हमाता बिन जरश, ये बासत नबी के करीब करीब यानी उससे तकरीबन 22 साल पहले पैदा हुई थी, यानी नबूवत आने से 22 साल पहले पैदा हुई थी। एक हमारी उम्मातुल मोमिनीन जो पहले गुजर चुकी हैं, और काफी डिटेल में हमने बात की थी कि एक इनकी बहन है वो भी उम्मातुल मोमिनीन थी, वो कौन थी अगर किसी को याद हो, हजरत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में उनकी दो बीवियों का इंतकाल हुआ था, एक हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा और एक हजरत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा रजी अल्लाह ताला अन्हा। इनकी वालिदा जो है हिंद बिनते औफ, इनकी जो थी पहले शादी हुई थी खुज़ैमा बिन हारिस से, और उनसे उनकी औलाद थी हजरत ज़ैनब बिनते खुज़ैमा। उनके शौहर के इंतकाल के बाद वालिदा की शादी हारिस बिन हुज़न से हुई, और फिर उनसे उनकी तीन बेटियां थी मैमूना, अस्मा जिनको लुबाबा सुगरा कहते हैं, उमुल फजल जिनको लुबाबा कुबरा कहते हैं, और इन तमाम बहनों को क्या कहते थे, अख्वातुल मोमिनात, बिलीविंग सिस्टर्स। अल्लाह सुबहान ताला ने कितना दर्जा दिया कि हिंद बिनते औफ के तमाम जो थे दामाद वो
वो बहुत मशहूर सहाबी थे और सबसे बड़ा उनको रुतबा क्या मिला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके एक मरतबा नहीं दो मरतबा दामाद। पहली शादी उनकी हुई थी हजरत ज़ैनब बिनत खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, और उनके इंतकाल के बाद काफी अरसे बाद उनकी दूसरी शादी हुई हजरत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। तो कितनी बड़ी सआदत है, सईदा मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वालिदा का ताल्लुक कबीला खुमैर से था, और अख्वातुल मोमिनात द बिलीविंग सिस्टर्स जो थी वो ब्लेस्ड थी। हम कहते हैं ना कि हमारी कोई बहन नहीं अच्छी, हमारा कोई भाई नहीं अच्छा, कोई इस्लाम के तर्ज पे नहीं चल रहा, जिंदगी गुजारने का तरीका उसका सही नहीं है। तो क्वेश्चन जहन में आता है, जो बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल मुस्लिम्स होते हैं, अल्लाह ने जिनको तौफीक दी होती है, तो वो बहुत दफा सोचते हैं क्या किया जाए, क्या इनसे कतअ ताल्लुक ही कर दी जाए या इनसे रिलेशनशिप कायम रखा जाए, होता है ना, क्या करें। पहली बात, अपने ईमान को इतना पुख्ता रखें कि आप उनके रंग में ना रंग जाए। इतना आपका पुख्ता ईमान हो कि आपको इतनी मजबूती का अंदाजा हो कि ये नहीं होगा कि अगर मैं उसके साथ रहूंगी तो वो गलत चीजों का रंग मुझ पर चढ़ जाएगा। अगर आपको लगता है इतनी मजबूती है आपके अंदर, तो कभी भी कतअ ताल्लुक ही ना करें। क्या होगा, आहिस्ता आहिस्ता पत्थर पे भी जब पानी पड़ता रहता है तो सुराख हो जाता। अपने किरदार से, अपनी मोहब्बत से खींच के बार बार उसको अल्लाह की तरफ ले जा रहा है। हो सकता है चिड़चिड़ापन आए, हो सकता है रिबेलियस एटीट्यूड हो, लेकिन आप उसको आग में जलता हुआ देख सकते हैं। एक बात हमेशा याद रखिएगा, किसी से बहुत इरिटेशन भी हो जाए ना इंसान को, कोई बहुत ही शैतान किस्म का इंसान ना, तो कभी भी कोई इंसान किसी को आग में जलता हुआ देख सकता, अपनी किसी बहन को, किसी ना जानते हुए इंसान को भी। तो हमने बर्दाश्त कर लेना है किसी की भी गलत बात को, किसी की भी गलत हरकत को, और उसको एज देना है। क्यों? क्योंकि अगर हम नहीं बुलाएंगे तो फिर कौन बुलाएगा। तो इनका आपस में इतना जबरदस्त ताल्लुक था और हर एक तकवे में इतना बेहतरीन था कि पूरी बहनों को क्या टाइटल मिल गया, अख्वातुल मोमिनात, मोमिना बहने। और आज हमने भी अपना घर ऐसा बनाना है, हमने भी ये जगह ऐसी बनानी है कि हम सब भी क्या मशहूर हो जाएं, अख्वातुल मोमिनात की बेटियां। और अपनी मदर्स को याद रखते हुए हर नेक काम करना है। उम्मुल मोमिनीन सईदा मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वालिदा हिंद बिनते औफ के मुतल्लिक अलामा इब्ने कुतैबा लिखते हैं कि सारे रूए जमीन पर हिंद बिनते औफ से ज्यादा कोई औरत अपने दामादों के लिहाज से ज्यादा खुशकिस्मत नहीं है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके दो दफा क्या बने, दामाद, और इसके अलावा हजरत बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो और दीगर सहाबी भी उनके बनने दामाद। तो कितनी फजीलत थी और वो कितनी जबरदस्त खातून खुद होंगी कि अल्लाह सुबहान ताला ने उनको इतना बड़ा शर्फ दिया। हिंद के दामादों में सर फहरिस्त हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, सईदना सद्दीक अकबर, सईदना हमजा, सईदना अब्बास, सईदना अली, सईदना जाफिर रजी अल्लाह ताला अन्हुम और शद्दाद बिन अलहाद हैं। सईदना मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा का पहला निकाह मसूद बिन अमर बिन उमेर सकफी से हुआ, लेकिन किसी वजह से दोनों में अलहदगी हो गई। आज हमने तलाक को बहुत बड़ा टैबू बना दिया है, तलाक हो गई तो पता नहीं जिंदगी खत्म हो जाएगी, ये क्या होगा, जिसकी वजह से बहुत सी गलत चीजों को भी लड़कियां बर्दाश्त कर रही। हमने इतनी सीरत पढ़ ली, हमने उम्महातुल मोमिनीन भी पढ़ ली, तो हमने क्या सीखा, तलाक बहुत बड़ी बात है। अगर ऐसे हालात पैदा हो जाएं या किसी ऐसे बंदे से शादी हो जाए जो आपको लग रहा है कि आपको दीन से भी खारिज करा देगा, तो क्या उसके साथ रहना चाहिए, और क्या बेटियों को फोर्स करना चाहिए कि बैठे रहो बेटा, उधर नहीं नहीं गुजारा करो, नहीं नहीं गुजारा करो, पूरी जिंदगियां कुड़ते रहो। नहीं, तलाक नापसंदीदा जरूर है लेकिन हराम तो नहीं है। अगर इतनी ही मसला होता तो अल्लाह सुभान व तआला क्यों ये हक देता, क्यों ये चीज रखता, और अगर रखी है और ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं तो तलाक ले लेनी चाहिए। हमारी इन माँ की पहली शादी हुई और उनकी तलाक हो गई। सईदना मैमूना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जोजियत में आने से पहले अबू रहम बिन अब्दुल उजा के निकाह में थी और इन्होंने 7 हिजरी में वफात पाई। यानी पहले तलाक याफ्ता हुई और हमारी ये माँ फिर बेवा हो।
हम छोटी छोटी तकलीफों से घबरा जाते हैं, और अगर अपनी माओं को देखें तो कोई माँ ऐसी नहीं है जिसने ये तकलीफ ना बर्दाश्त की हो, सिवाय हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के ने। लेकिन उन्होंने भी बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद इतने अरसे तक अपने आप को संभाल के रखा और दीन की खिदमत में लगी रही। यानी कि ये दुनिया फन प्लेक्स नहीं है, ये दुनिया खेल तमाशा नहीं है, और हम यहाँ खेल तमाशों के लिए भी नहीं आए। ये दुनिया एक आजमाइश है, अल्लाह सुबहान तारा हर तरह से हर बंदे को आजमाएगा और फिर देखेगा मेरा बंदा क्या कर रहा है। हर बंदे की प्रॉब्लम फर्क होगी, हर बंदे की आजमाइश फर्क होगी, लेकिन उस वक्त आप क्या रिएक्ट करते हैं वो डिटरमिन करता है आगे क्या होगा। पहले अलैदगी हो गई, तलाक हो गई, फिर बेवा हो गई। मेरी माँ ने डेफिनेटली सबर का दामन थामा रखा होगा, अपने किरदार को मजबूत रखा होगा, शैतान के और अपने नफ्स के झांसे में नहीं आई होंगी। तभी अल्लाह सुबहान तआला ने देखते देखते उनके सबर को देखते देखते उनकी शादी किससे करा दी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। कभी भी अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद बिल्कुल मत होइएगा। जब हजरत मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा के पहले शोहर अबू रहम बिन अब्दुल उजा और इस जहाने फानी से रुखसत हो गए, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमरातुल कजा के लिए मक्का मुकरमा तशरीफ ले जा रहे थे। सुलह हुदैबिया के वक्त जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम के साथ गए थे उमरे के लिए, तो क्या उमरा हो गया था? नहीं, उनको रोक दिया, उनको पलटा दिया गया था। अब उसी उम्रे की कजा अदा करने के लिए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में थे कि हजरत महमूना के बहनोई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा सैयदना अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो मकाम में जाफा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले और सईदा की बेबगी का तज़करा किया और चाहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे निकाह फरमा लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मशवरा कबूल फरमाया और हजरत जाफिर बिन अबी तालिब को निकाह का पैगाम देकर भेजा। अब देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी इन माँ हजरत मैमूना के एक वक्त में क्या रह चुके थे? बहनोई। हजरत ज़ैनब बिनत खुज़ैमा से पहले शादी हुई थी ना उनकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो बहनोई रह चुके थे, फिर उनका इंतकाल हो गया था। बहुत से लोग ये गलत फितना भी उठाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो बहनों से शादी हुई है। पहली बात है उनकी माँ एक थी, वालिद फर्क थे। दूसरी बात यह है कि उनकी डेथ हो चुकी थी, वो जहाने फानी से रुखसत हो चुकी थी, उसके बाद जाके हजरत मैमूना से इनका निकाह हुआ। अब तीसरी बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजेशंस इर्द गिर्द के लोग देते थे। हजरत अब्बास जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, उन्हें कह रहे थे कि आप हजरत मैमूना से शादी कर लें क्योंकि वो बेवा हो गई हैं। ये एक सजेशन दिया जा रहा था, आपने ये सजेशन कबूल कर लिया। 7 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमरा अदा करने के लिए मदीना मुनवरा से जब मक्का मुकरमा तशरीफ ले गए, तो हजरत मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हिब्बा कर दी। कहा जाता है कि जब उनको पैगाम निकाह मिला तो वो एक ऊंट पे बैठी हुई थी और उन्होंने कहा कि ये ऊंट और इस पे बैठने वाला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिब्बा कर दी, अपना आप फौरन तोहफे में दे दिया, अपना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजूर पेश कर दिया। और इस पे सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 50 नाजिल हुई, जिसमें अल्लाह सुबहान व तआला फरमाते हैं, और जो कोई औरत हो मुसलमान अगर बख्शे अपनी जान नबी को, अगर नबी चाहे इसको निकाह में ले ले, लेकिन ये सिवा तमाम मुसलमानों के, यानी ये हुक्म सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है, ये बाकी मुसलमानों के लिए नहीं है कि अगर कोई औरत खुद हिबा कर दे, खुद तोहफे में दे दे अपने आप को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर चाहें तो उनको कबूल कर लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 हिजरी में जब खैबर से फारिग हुए तो मक्का मुकरमा तशरीफ ले गए। उधर हबशा से हजरत जाफिर रजी अल्लाह ताला अन्हो बिन अबू तालिब भी मक्का मुकरमा आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाफिर रजी अल्लाह ताला अन्हो के जरिए हजरत मैमूना अल हारिस को निकाह का पैगाम भेजा, क्योंकि इनके हाँ इनकी बहन अस्मा बिनते उमैस थी। ये अपनी बेवगी के बाद अपनी बहन के पास रहती थी, इसीलिए इनके बहनोई ने सजेशन भी दिया था कि इनसे शादी कर ली जाए। सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम कबूल कर लिया और सईदना अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो को अपना वकील मुकर्रर फरमाया और सईदना अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इनका निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दिया, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे सल्फ के मकाम पर, इनका
शबे अरूसी अदा फरमाया, यानी एहराम में थे उम्रा करने के बाद जब सर्फ के मकाम पे पहुंचे, जब उन्होंने उम्रा कर लिया तो वहां पे उन्होंने शबे अरूसी अपना अदा फरमाया। बहुत से लोग एक ये प्रोपेगेंडा भी निकालते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रे के लिए गए थे और ड्यूरिंग दैट टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे निकाह किया और शबे रूसी का, ये बिल्कुल गलत बात है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। तो ये दो पॉइंट्स आपको बहुत क्लियरली पता होने चाहिए। तीसरे रोज हुएतब बिन अब्दुल उजा कुरैश के चंद आदमियों के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा कि आपकी मुद्दत कयाम खत्म हो चुकी है, इसलिए अब आप मक्का छोड़ दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी कितनी तकलीफ से गुजरी है, जहां पे पले बढ़े, जिस मक्का से इतनी मोहब्बत थी, जब उमरा कर लिया 3 दिन की मोहलत मिली थी कि सिर्फ 3 दिन यहाँ पे स्टे कर सकते हैं, और जैसे ही तीसरा दिन गुजरा तो आपके पास हुएतब बिन अब्दुल उजा आ गए और कहा कि अब आप यहाँ से मक्का छोड़ दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम लोग मुझे मक्का में कयाम के लिए कुछ मजीद वक्त दे दो तो मैं तुम्हारे सामने शादी कर लूं और तुम्हें भी वलीमा खिलाऊं और तुम भी शादी में शरीक हो जाओ। जहां पे बंदा पैदा होता है ना, उस जगह से अजीब सी मोहब्बत होती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या डंके की चोट पे या जंग करके वहां नहीं रुक सकते थे? रुक सकते थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह रहमी करने वाले थे, इजाजत अलग करें, अगर इजाजत दो मैं निकाह भी कर लूं, तुम लोगों को वलीमा भी खिला दूं, एक रिक्वेस्ट वाला अंदाज है। कुरैश के लोगों ने जवाब दिया, हमें आपके खाने की जरूरत नहीं। कितने सख्त दिल थे कि उन्होंने जवाब दिया कि हमें आपके खाने की जरूरत नहीं। और मैं सोचती हूँ कि जिन लोगों ने उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहलत नहीं दी, क्योंकि जब फतह मक्का हुई थी तो ज्यादातर लोग मुसलमान हो चुके थे, जब वो इस्लाम ले आए होंगे उनको बाद में कितना दुख हुआ होगा कि काश वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इजाजत देते थे। आपने चुनाचे मक्का छोड़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रवाना हो गए तो सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा के गुलाम अबू राफे को मक्का छोड़ा, जो अबू राफे सईदा को लेकर सर्फ पहुंचे, यानी उनके गुलाम उनको लेकर सर्फ के मकाम पे पहुंचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर्फ के मकाम पे पहुंचे, वहां पे आपका निकाह हुआ और शबे रूसी हुई और यही रस्म अरूसी अदा हुई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िलहज्जा में मदीना मुनव्वरा रवाना हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मोमिनीन सईदा मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का महर 400 दिरहम अदा फरमाया, लेकिन मैमूना की किस्मत में उम्मुल मोमिनीन की हैसियत से आपके साथ ज्यादा अरसा रहना नहीं था, इसलिए चंद सालों बाद ही इनका विसाल हो गया। हमारी ये माँ बहुत कम अरसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजार सकी। एक मरतबा, अब हम देखते हैं कि हमारी इन माँ की फजीलत क्या है। एक मरतबा सईदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा आपके पास इस हाल में आए कि बाल बिखरे हुए थे। सईदा ने देखकर फरमाया, बेटा तुम्हारी ये परागांदा हालत क्यों है? भांजे ने जवाब दिया कि उमे उमारा यानी मेरी बीवी निस्वानी अमराज में मुब्तला है, वही बाल सवारती और कंगी करती है, यानी मेरी बीवी को पीरियड्स हुए हैं, वही मेरे बाल बनाती थी और कंगी करती थी। और इस्लाम आने से पहले औरतों को जब पीरियड्स आया करते थे तो उनको बिल्कुल अलहदा कर दिया जाता था, अछूत समझा जाता था, इवन वो किचन मेंटेन नहीं कर सकती थी। कुछ कल्चर्स में, हिंदुइज्म में तो आपने देखा होगा कि एक उनको बिल्कुल अंदर आने की इजाजत ही नहीं होती, एक अलहदा से कमरा औरत को दे दिया जाता है, इतना बुरा ट्रीटमेंट। तो हमारी माँ ने क्या जवाब दिया कि बहुत खूब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी गोद में सर मुबारक भी रख कर लेटते थे और कुरान मजीद की तिलावत करते थे और हम इसी हालत में होती थी, इसी तरह हम चटाई उठाकर मस्जिद में रखती थी। बेटा क्या हाथ में भी मर्ज लाहक है? अगर हमारी माए ना होती और उनके थ्रू शरीयत की ये बातें हमारे तक ना पहुंचती तो आज भी हम बहुत सी चीजों से महरूम होते। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज की हालत में भी जब उनकी अजवाज होती थी उनकी गोद में सर रखते थे और सर रख के क्या करते थे, कुरान पाक पढ़ते और कंगी करवाते थे। और ये क्या बातें बताती हैं कि औरत को ऐसे बिल्कुल अलहदा नहीं करें। अहकाम नबी की तामील हमा वक्त पेश नजर रहती थी। एक मरतबा सईदा की कनीज बदिया हजरत इब्ने अब्बास के घर गई, देखा कि मियाँ बीवी के बिस्तर दूर दूर बिछे हैं,
ख्याल हुआ शायद कुछ रंजिश हो गई है, लेकिन मालूम करने पे पता चला कि बीवी के माहवारी के आयाम में अपना बिस्तर इनसे अलहदा कर लेते हैं और इतना परहेज कि इनके पास लेटते भी नहीं। जब उम्मुल मोमिनीन सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा को मालूम हुआ तो उन्होंने अपनी बांदी को कहा, इन्हें जाकर कहें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से एराज नहीं करना चाहिए, आप तो इस हालत में बिस्तरों पर हमारे साथ लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम दुनिया के लिए रहमत है और खालिस तन औरतों के लिए बहुत बड़ी रहमत है। औरतों को जितने लो मकाम पे भेज दिया गया था अछूत समझना शुरू हो गए थे। अगर हमें ये चीजें अपनी माओ से ना मिलती तो आज हम भी इन्हीं चीजों का शिकार होते। एक औरत ने बीमारी में मन्नत मानी कि शिफायाब होने पर बैतुल मुकद्दस जाकर नमाज पढ़ेगी। कुछ दिनों बाद सेहत याब हो गई और अपनी मन्नत पूरी करने के गर्ज से बैतुल मुकद्दस जाने की तैयारी शुरू कर दी। जब रुखसत होने के वक्त सलाम करने सईदा महमूना के पास आई तो सईदा ने फरमाया, तुम्हें यही मस्जिद नबी शरीफ में नमाज पढ़ लो, क्योंकि इस मस्जिद में नमाज पढ़ने का सवाब दूसरी मसाजिद के सवाब से 1000 गुना ज्यादा है सिवाय मस्जिदुल हराम के। सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा कभी कभार कर्ज भी लिया करती थी। हमने बहुत दफा सुना है कि कर्ज नहीं लेना चाहिए अनलेस एंड अंटिल बहुत मजबूरी हो। दूसरी बात है, कर्ज भी लिया करती थी तो किसके लिए लिया करती थी? कई सोच सकता है, जब मैंने इनकी ये सिफत पढ़ी तो मुझे तो बड़ी शर्मिंदगी हुई। हमारी ये माँ दूसरों की मदद करने के लिए खुद कर्ज लिया करती, और उन्होंने हमें ये भी सिखा दिया कि कर्ज लेने में कोई कबाहत नहीं है, इंसान को जरूरत पड़ जाती है। हमारी माँ कर्ज लिया करती थी मगर फौरन अदा कर देती थी। एक मरतबा ज्यादा रकम कर्ज ली तो किसी ने पूछा, आप इसको कैसे अदा करेंगी? ये जवाब उन तमाम लोगों के लिए जिनको कर्ज लेना पड़ जाता है। और अगर किसी के लिए, किसी की मदद के लिए आप कर्ज लेते हैं तो उन्होंने जवाब दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स अदा करने की नीयत से कर्ज लेता है अल्लाह जल शाना इसका कर्ज खुद अदा कर। तो जितने हमारे लोग परेशान है, हमारी माएं, हमारी बहनें परेशान है, हमारे भाई परेशान है कि कोई कर्ज उन्होंने ले लिया है लेकिन अदा नहीं हो रहा, अगर आपकी अदा करने की नियत है तो यकीन जाने अल्लाह सुबहान तआला जरूर आपकी मदद करेगा, आपके साथ साथ होगा। एक मरतबा सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा ने एक लोंडी आजाद की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर ना हुई। जब आपकी बारी के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हाथ तशरीफ लाए तो उन्होंने लोंडी आजाद करने का जिक्र किया। आपने इरशाद फरमाया, मैमूना अगर तू लोंडी अपने मामू को दे देती तो ज्यादा अजर मिलता, यानी सुला रहमी करनी है। दूसरों के साथ तो नेकियां जरूर करनी है लेकिन सबसे पहले अपने अजीजो अकारिब, अपने रिश्तेदारों की मदद करनी है। बहुत दफा देखा गया है कि दूसरों की मदद तो हम बहुत करते हैं लेकिन साथ जो हमारे सफेद पोश लोग होते हैं उनको हम भूल जाते हैं। तो सबसे पहले किसकी मदद करनी है? अपने रिश्तेदारों की। उम्मुल मोमिनीन सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह जिस मकाम सर्फ पर हुआ था इसी मकाम पर आपका इंतकाल भी हुआ। सईदा हज के लिए मक्का मुकरमा गई हुई थी, वहां तबीयत अलील हो गई तो फरमाया, मुझे यहाँ से ले चलो, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि मेरी मौत मक्का में वाक नहीं होगी और वहां कोई इनका करीबी ना था। चुनाचे जब सर्फ के मुकाम पर इस दरख्त के पास पहुंचे जहां रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ शबे ज़वाफ बसर फरमाई थी तो इनका इंतकाल हो गया और इसी जगह इनकी तदफीन हुई। सईदा मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा की सन वफात में बहुत ज्यादा इख्तलाफ है मगर कहा जाता है कि ये 51 हिजरी में फोत हुई। सईदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्होंने इनकी नमाज जनाजा पढ़ाई और कब्र में हजरत इब्ने अब्बास यजीद बिन अल असम और अबैदुल्ला बिन शद्दाद ने उतारा। ये तीनों सईदा के भांजे थे। विसाल के वो वक्त इनकी उम्र कुछ रिवायात के मुताबिक 81 ईयर्स है और कुछ के मुताबिक 85 ईयर्स हैं और ये यजीद बिन माविया का दौरे खिलाफत था। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो तमाम अजवाज में सबसे आखिर में इस दुनियाए फानी से रुखसत होने वाली।
ये थी हमारी प्यारी माँ उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना बिनते हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। मोहम्मद की जोजा थी मैमूना हारिस, सआदत में उम्दा थी मैमूना हारिस। मुकाम इनको क्या खूब ऊंचा मिला था, तबीयत की सादा थी मैमूना हारिस। 46 अहादीस मरवी हैं इनसे, रिवायत में आला थी मैमूना हारिस। हुई इनसे शादी मकामे सरफ में, हुई फौत इसी जा थी मैमूना हारिस। मिसाली था इनका सुला रहमी करना, सरापाए तकवा थी मैमूना हारिस। महारत थी फिक्की मसाइल में इनको, जहानत में बाला थी मैमूना हारिस। ये जोजे नबी आखरी थी उसामा, कि किस्मत में यकता थी मैमूना हारिस। ये थी हमारी प्यारी माँ हजरत मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा। अब मेरी रिक्वेस्ट है ऑन साइट वाले और ऑनलाइन वाले तमाम लोगों से कि बारी बारी अनम्यूट करके इस कोर्स के जरिए आपने क्या क्या सीखा आपस में शेयरिंग दें और जरूर सजेशंस दें कि आगे हम किन किन टॉपिक्स को कवर करें, क्योंकि हमारे पास एक महीना ही है, उसके बाद इंशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से हम दौरे कुरान का आगाज करेंगे जो कि रमजान से 15 डेज पहले हमारा स्टार्ट हो जाता है। तो उसको अगर हम निकाल दें तो हमारे पास टाइम फ्रेम एक महीने का बनता है। तो डिफरेंट ओपिनियंस आपके हमेशा वेलकम हैं, जरूर बताइएगा और फिर इन पे गौर व फिक्र किया जाएगा। जी हम पहले ऑन साइट से स्टार्ट करते हैं, ऑनलाइन वाले तब तक तैयार हो जाएं। जी जनाब, ये है कि अगर हमें बहुत कुछ अगर सीखना चाहिए था तो वो इनसे हम सीख के तो अपनी जिंदगी बेहतरीन कर सकते हैं। और अभी जो आखिरी आपने बताया, इनसे हमें महवारी और इसके अलावा फर्ज और सिला रहमी का जो इनसे पता चला वो हमें पहले नहीं पता था। अच्छा, तो इसी तरह बाकी जो महातुल मोमिनीन है उनका भी अगर एक दो दो पॉइंट भी हम लेना चाहें उस पर अमल करें तो हमारी जिंदगी बेहतरीन हो सकती है। बेशक बेशक। जी जनाब, मैम इस पूरे सफर में हमें एक तो सबसे पहले शर्मिंदगी है कि हम उन जैसे बिल्कुल भी नहीं है, ऐसे ही माओ जैसे। तो अल्लाह हमें तौफीक दे के हम उन जैसे बनने की कोशिश करें और उस पर पूरा उतरे। बाकी ये कि हमें इस बात के ईमान अपना मजबूत होना चाहिए और एक इसमें ये सबक मिला है कि मोहब्बत एक पाकीजा रिश्ता है। बेशक। तो उसको पाकीजगी के साथ, बहुत से लोग इसको गलत मतलब ले लेते हैं मोहब्बत का, तो मोहब्बत को एक पाकीजा रिश्ता रखना चाहिए। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इन सहाबा इन उम्महातुल मोमिनीन के सीरे से हमने ये सीखा है कि जिंदगी में मुश्किलात तो आनी ही आनी है, लेकिन उन पर साबित कदम रहना और उनकी सिर्फ अल्लाह ताला की मदद तलब करना और सब्र का दामन ना छोड़ना, उसका अजर अल्लाह ताला के हाथ जितना बड़ा है उतना किसी और चीज़ का भी नहीं है। और ये भी है कि दीन की खातिर हमें अपने खूनी रिश्तों तक को कुर्बान कर देना ही जो है वो हमारे दरअसल अल्लाह ताला और उसके रसूल से मोहब्बत है। सिर्फ क्योंकि कलमा कह देना काफी नहीं है कि हमने सिर्फ कलमा कह दिया और हम दीन पर आ गए, बल्कि मोहब्बत का जो दावा करते हैं कि अल्लाह मैं तुझसे मोहब्बत करती हूँ, तो फिर अल्लाह ताला उसको आजमाइशों में डाल के आजमाता जरूर है। तो जो हकीकी मोहब्बत होती है वो दिल से, जिसके दिल की जो है वो दुनियावी मोहब्बतें जिसकी निकली भी होती हैं तो सिर्फ वही कर सकता है, सिर्फ वही मोहब्बत का दावा भी कर सकता है और फिर इन आजमाइशों पर पूरा भी उतर सकता है। क्योंकि मोमिन के लिए तो ये दुनिया सिर्फ और सिर्फ एक कैद खाना है और हकीकी ज़िंदगी तो इसके बाद ही शुरू होगी। तो हमारी जो माएँ थीं उनको भी यही बात पता थी और उन्होंने भी इसी बेस के ऊपर सब्र भी किया, साबित कदम भी रहीं और इतने बड़े दर्जे भी पा गईं। तो हमारे लिए भी इस चीज़ में यही सबक है। माशाल्लाह लखो ताला बिल्ला। और इतनी छोटी सी उम्र में अगर मेरी बच्ची को ये बातें अगर समझ आ गई हैं तो ये बहुत बड़ी बात है। और अल्लाह सुभान व तआला आपके अमल में ये चीज़ें ले आए और आपके नसीब अच्छे करे और आगे आपके लिए बहुत सी आसानियाँ करे। जी ताहिरा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वही बात है कि चीजें तो हमें बहुत पता होती हैं, लेकिन जब इस तरह की क्लासेस होती हैं तो बहुत सी चीजों की याद दहानी होती है और फिर वही नजर आता है कि हमारी जिंदगी तो कितनी ज्यादा आसाइशों से भरी हुई है। जो हमारी उम्मातुल मोमिनीन है उनकी तो जिंदगियां बहुत मुश्किल थी, लेकिन जिस तरह उन्होंने सब्र किया और फिर उनको कितने आला मुकाम मिले,
तो जब से ये वाला कोर्स किया है उसके बाद ये जरूर हुआ है कि यानी यही दिल में ख्याल आता है कि बेशक अल्लाह ताला ने दुनिया में बहुत सी आजमाइशें रखी हैं, लेकिन फिर इनका इनाम भी बहुत बड़ा है। अगर ये बात सोची जाए तो फिर इंसान काफी हद तक ना दुनिया की मुश्किलात पे सब्र करने के काबिल हो जाता है। और इनकी वजह से अगर उम्मातुल मोमिनीन की जिंदगी से अगर हम एक एक चीज भी अपनी जिंदगी में अप्लाई करना शुरू करें तो इनशाला हम लोग काफी बेहतर मोमिनात बन सकती हैं। तो बस यही है कि इस तरह के कोर्सेज जो हैं हमें रखने चाहिए साथ साथ। और नेक्स्ट जो आपने कोर्स का कहा है तो वो जो किताबो तहार में तब तहारत के मसाइल बारे पे अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। जी जजाकल्ला जी। नेक्स्ट अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो वालेकुम हमने उम्मातुल मोमिनीन का कोर्स किया है, ये हमारी जिंदगी में तब्दीली लाने के लिए बहुत बड़ा एक अंसर साबित हुआ है। जिस तरह से हमने पढ़ा कि आज हम अपने आप को मॉडर्न मुस्लिम कहते हैं, जी हम मॉडर्न मुस्लिम हैं, लेकिन जब मैंने ये कोर्स पढ़ा और मुझे मालूम हुआ कि जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था, उस दौर में तलाक याफ्ता होना, बेवा होना, माल की कमी होना, लौंडी होना इतना बड़ा मसला नहीं था जितना कि आजकल के दौर में इसको मसला समझा जाता है। अगर जी हमारे जैसे मैंने पढ़ा कि जैनब बिनते जायस, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी की बेटी थी और जिनको तलाक हो गई थी, और हजरत जैद बिन हारसा आपको आकर बताते भी थे, हम बिल्कुल इस तरह के लोग हैं। तो हमारा ये होता है, हम उसको उछालेंगे, जी इसका इसका जबान अच्छी नहीं थी, ये बसना नहीं, ये हमारे हमारे ये दुनियावी ये आजकल के रहने के तरीके हो चुके हैं। जबकि बिल्कुल हमारे असल मकसद जो जिंदगी गुजारने का है, वो हमें मालूम है कि हमने जो है वो आखिर में अपने अल्लाह ताला के लिए जो कुछ करना है वो करना है। ये बात हमें, अगर मुझे इस उम्र में आके मालूम हो चुकी है, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर हम आज की बच्चियों को ये समझाते हैं कि जो शादी का जब जो तरीका होता है वो ये होता है कि अल्लाह ताला हमें ऐसा घराना दे जहाँ हम अपनी मर्जी से नमाज कुरान पढ़ सकें, वो भी पढ़ते हों, और ऐसा दीनी घराना दे जो हमारे पर्दे पे पाबंदी ना लगाए। मेरे इर्द गिर्द मेरे अपने रिश्तेदारों में भी ऐसे बहुत सी बच्चियां हैं जिनको कहा जाता है, जी हमें हमारे शोर पर्दा नहीं करने देते, दुपट्टा हिजाब नहीं पहनने देते, क्यों आप पेंडू लगती हैं। बिल्कुल तो सही है। हम जब अपने बच्चों को रिश्ते के लिए देखते हैं, तो आजकल की बच्चियों का मयार होता है, जी अच्छा ये हो वो हो, जबकि हमें ये देखना चाहिए कि जिस शख्स से हम शादी कर रहे हैं, आया वो दीन और दुनिया दोनों के बारे में जानता है, नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है। अगर वो ये नहीं करता लेकिन माल बहुत कमाता है, तो वो हमारी जिंदगी को अच्छा गुजारने का एक बेहतरीन जरिया साबित नहीं हो सकता, ये किसी चीज की गारंटी नहीं है। जबकि हम बिल्कुल देखते हैं कि जब आज जो कोई बंदा बेवा हो जाता है, तो हम उसके लिए बस हम यही कह देते हैं कि अब तो आपने सब्र करना है। लेकिन हमारे नबी का दौर वो था मॉडर्न मुस्लिम का दौर, जहाँ पे उनकी कजन तक अगर तलाक लेके आ जाती थी तो उसको वो खुद रिश्ता भेज रहे हैं, और बेवा कोई होके आ रही है तो उसके लिए खुद प्रपोजल लेके आ रहे हैं। ये मुसलमान मर्दों के लिए, अगर कोई सुन रहे हैं, तो उनके लिए ये नहीं है कि आपने, अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार शादियों की इजाज़त दे दी है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये हमारे लिए मिसालें कायम की हैं कि अगर हम मुस्लिम शादी करना चाहते हैं तो मैम ऐसी औरतों पे भी नज़रसानी कर सकते हैं कि उन पे और मोहर नहीं आपके लग साथ जाती में तो। एक छोटी सी बात ऐड करना चाहूंगी कि जितनी माएं अपने बेटों के लिए रिश्ते चूज करने के लिए आजकल बच्चियां ढूंढ रही हैं, तो खुदा के लिए जो हमारी बच्चियां दीन को फॉलो कर रही हैं, जो एक जंग लड़ बिल्कुल रही हैं, उनको जरूर देखिए। सो कॉल्ड मॉडर्निज्म के नाम पे या इतनी वो आजकल के सो कॉल्ड जमाने के लिहाज से नहीं रखती, इन चीजों को देख के उनको मत छोड़ते जाए। हमने घर में ऐसी बच्चियां लानी है जो हमारी नस्लों को चलाएंगी, ना के बार्बी डॉल्स बन के हमारे सामने बैठ जाएंगी। और माओं की बहुत ज्यादा फीडिंग होती है जो बच्चों के स्पेशली लड़कों के जहन में जाती है, तो हमने ये हौसला रखना है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सदफ है, सॉरी नाम मेरे बेटे का सेव हुआ हुआ है, मैं कोई चेंज शक्ति करना भूल गई एक्चुअली। बताइए। जजाकल्ला खैर। मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ आपका इस कोशिश के लिए जो आपने की है। और इस तरह की क्लासेस होती रहनी चाहिए, स्पेशली जो हमारी न्यू बच्चियां हैं, क्योंकि जितना हम दीन से जुड़े रहेंगे उतना हम दीन के साथ रहेंगे। हम जितना इन चीज़ों से, दीन की इल्म से दूर होते जाते हैं उतना हम चीज़ों को भूलते जाते हैं। दूसरी बात है कि अल्लाह पे तवक्कल सबसे बड़ी चीज़ है। मैं इस चीज़ को बहुत शुरू से
मेरे अंदर ये चीज़ है और मैं मानती हूँ कि हमेशा हर बात में अल्लाह पे तवक्कल होना बहुत ज़रूरी है, और ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, ये करने की बात है। जब हम किसी मुश्किल में होते हैं, ये जो हमने अपनी सारी उम्मातुल मोमिनीन की ज़िंदगियों से जो भी सबक हासिल किए हैं, जब उन्हें हमारी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने का वक्त आता है, तब हमें बहुत दिल गुर्दा चाहिए, तब बहुत मुश्किल हो जाती है। अभी जैसे आपने दूसरी शादी का जिक्र किया, ये चीज़ मैं सिर्फ अपने हद तक बता रही हूँ, बाकियों के लिए नहीं, कि ये चीज़ भी मैंने शुरू से रियलाइज़ की कि नहीं, अगर एक चीज़ का जो हक है वो अल्लाह ने उनको दिया है, शरा ने दिया है, तो हम उनसे उनको रोक नहीं सकते। लेकिन जब ये चीज़ हमारी ज़िंदगियों में इम्प्लीमेंट करने का वक्त आता है, तो वो एक बीवी के लिए बहुत मुश्किल काम है, चाहे कोई भी रीज़न हो। लेकिन यही बात है कि जो चीज़ें हम सीख रहे हैं दीन की, उनको जब हम अपने ऊपर अप्लाई करेंगे, तो उसके लिए आपको पूरा सब्र चाहिए, हिम्मत चाहिए, और अल्लाह पे तवक्कल चाहिए कि अगर एक काम हमारी ज़िंदगी में हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो दोनों सूरतों में अल्लाह की मसलहत उसमें शामिल है। अगर ये काम हम अपनी ज़िंदगी में कर लें, तो किसी भी तरह का कोई भी चीज़ करने के लिए हमें मुश्किल नहीं होगी। दूसरी चीज़ है, दूसरी चीज़ है, अल्लाह मियाँ आपको जजाए खैर दे आपकी इस चीज़ के लिए, और मैं चाहती हूँ कि इस तरह के कोर्सेज होते रहने चाहिए। मैं चाह रही थी कि अगर आप तफसीर और कुरान के तर्जुमे के लिहाज से कुछ स्टार्ट कर सकें, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अभी तक तर्जुमा या डिटेल तफसीर की नहीं मालूम रहती है, तो इस तरह ये होगा कि अगर हम एक शुरू करते हैं तो एक पूरा कुरान की तफसीर और तर्जुमे के साथ अगर आप करा पाएं तो। जी, उसके सिलसिले में हमारा ये प्लान था कि इंशाल्लाह अभी दौरे कुरान जब हो जाएगा रमजान के बाद, फिर हम एक एक डिटेल से सूरत स्टार्ट कर देंगे। उससे पहले क्योंकि हमारे पास टाइम स्पेंड कम है, फिर ब्रेक आ जाता है तो वो रब्त कायम नहीं रहता। जी तो जी 15th रमजान से, 16 शबान, 16 शबान से, 15 शबान से हम लोग इंशाल्लाह दोहरा कुरान स्टार्ट करेंगे, जो हमारा 15th रमजान तक जाता है। उसके बाद इंशाल्लाह हम डिटेल्ड तफसीर स्टार्ट कर देंगे एक एक सूरत की। उससे पहले का जो एक महीना है, तो उसमें इंशाल्लाह फिर हम डिस्कस करके अनाउंस करेंगे कि आगे कौन सा कोर्स करना है इंशाल्लाह। जी ठीक, हादिया साहिबा, आप शेयरिंग कर लें। और हादिया, नादिया और जैनब और फरखंदा, ये एक ही फैमिली के कुछ मेंबर्स हैं जिन्होंने इतनी डिटर्मिनेशन से ये कोर्स किया, इतनी डिटर्मिनेशन से होमवर्क भेजती थी, इतने प्यारे तरीके से लिखा होता था, इतनी अच्छी राइटिंग में, कि जब मैं इन पूरे घर की, अब देखिए 4, 3 बेटियां और एक माँ खुद जब ये पूरा कोर्स अटेम्प्ट कर रही है, तो जैसे हमने पढ़ा ख्वातुल मोमिनात, तो एकदम से मेरे जहन में आपके घर का भी यही आता था कि माशाल्लाह हु लक हुवत इल्ला बिल्ला। जब घर के तमाम लोग, माँ बेटियां सब मिलके लग जाती हैं, तो कितना ब्लेस्ड घराना है। जी हादिया बेटा, आप शेयरिंग कर लें। अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ैनब बात कर रही हूँ। जी ज़ैनब, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करना चाहूंगी कि मैंने इस कोर्स से ये सीखा कि हमें हमारे रोल मॉडल्स कौन है, हमें किसको फॉलो करना है। ये नहीं कि आजकल के दौर जो चल रहा है उनको फॉलो नहीं करना, हमें उन्हें फॉलो करना है जिन जो हमारी माएँ हैं वो हमारी रोल मॉडल्स हैं, और हमें वो उनको फॉलो करना है। और अल्लाह का इतना शुक्र अदा करो तक हमें कि हमें इस जवानी में पता चल गया कि हमें इस दौर में पता चल गया कि हमें किसको फॉलो करना है, अल्लाह पे भरोसा करना है और रोल मॉडल्स को फॉलो करना है। और ये मेरी इतनी छोटी सी प्यारी सी बच्ची है, और इतने मजे का होमवर्क करके भेजती थी, जो होमवर्क ग्रुप में एडेड है वो देखते होंगे, और जितना ईगरली ये होमवर्क करती थी। आई एम सो प्राउड ऑफ यू, अल्लाह ताला आपके लिए बहुत सी आसानियां करे, आपके लिए, आपकी बहनों के लिए, आपकी माँ के लिए, आप लोगों के नसीब अच्छे करे, और हमेशा आप दीन की राह में ऐसे ही बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वालों में से हो। भैया की जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बस मैं ये कहना चाह रही हूँ कि माशाल्लाह ये कोर्स जो अक्सर सुनते थे उम्मुहातुल मोमिनीन है, तो आप ही की दस्तक से मैंने ये सारा कोर्स कंप्लीट किया अल्हम्दुलिल्लाह। आप यकीन करें, रात को हम शादी में गए हुए थे, मेरा लास्ट, ये लास्ट था मेरा ये ना कोर्स। मैंने कहा अल्लाह पाक मेरा ये मिस ना हो जाए। रास्ते में मैं दुआ करती हूँ, मैंने पौने 12 बजे मैंने इसको ना सबमिट किया अपने टेस्ट को। मैं अपनी जिसे बात कर रही थी बच्ची से, मैंने कहा देखे सारे मेरे कम्प्लीट है, कल का मेरा मिस ना हो जाए। और ऐसा अल्लाह ने किया, आगे नमाज भी अदा की और मैंने अपना ये भी सबमिट करवाया अपना क्विज भी।
बाकी यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ के हमें इतना लगा कि हमने लाइफ में इतनी गलतियां की, जैसे शादीशुदा होने के जरिए से कहीं सब्र नहीं किया, बर्दाश्त नहीं कहीं भी किया, कोई शोर के हकूक अदा नहीं किए, छोटे बड़े से ऐसे गलती होगी, इतना कुछ हमसे हो गया मिस्टेक। हमें उम्मातुल मोमिनीन से पढ़ के लेसन पढ़ के लिख के हमने क्या कुछ सीखा, क्या कुछ नहीं पाया हम लोगों से गलतियाँ जो हुई, और इंशाल्लाह जो पढ़ा है और इस पर अमल करने की अल्लाह पाक हमें तफीक दे, और कोशिश भी जारी है, बतात आमीन। गुजारी भी हमने करनी है, शोरों की बतात गुजारी करनी है, बच्चों के साथ भी, सबके साथ भी ऐसे गुजारना जैसे उन्होंने किया। और मैं बच्चों को अक्सर मैं घर में ये बात बात बताती हूँ, देखो अपने हाथों को लंबा हमने करना है, उनको उनका हमने उम्मुल मोमिनीन का पढ़ा है जिनके हाथ लंबे थे, जो वो सदका करने वाली थी, तो मैंने बहनों को सबको यही बताया, सदका हाथ बहुत करने वाली है, जरूरतमंद की जरूरत पूरी करने वाली, जो जो कुछ मैं पढ़ती थी मैं आगे सबको गाइड करती थी, जिसको भी मैं बताना चाहती थी। अल्हम्दुलिल्लाह बस अल्लाह हमें अमल की तौफीक दे, तो आपके साथ जुड़े रहें, जो जो आप हमें पढ़ाएं करें, हम मैं लिखती जाऊँ, हम पढ़ते जाएं, यकीन करें मैं लिखने से मुझे बड़ा प्रॉब्लम होती है, हाथ मेरे सुन्न हो जाते हैं, मैं फिर भी लिखती रहती हूँ, अल्लाह ताला मेरे हाथों को दुस्त रखना, मैं लिखती रहूँ पेनों से, मेरी ऐसी भरी पड़ी पेजेस पेजेस सारे आपके नोट्स से ना, तो अल्लाह पाक तफीक दे दे बस लिखने की करने की, इस पर समझ की, और क्या कहते हैं आगे भी आपके साथ जुड़े रहने की हमें तफीक दे। तो अल्लाह ताला तजमा हमें अपने साथ जोड़ा रखे, और अल्लाह ताला तमाम बहनों को बेटियों को बहुत जजाए खैर दे जो वक्त हाँ पे अपना होमवर्क करती थी, क्विज अटेम्प्ट सही करती थी, और बीमारी हारी के बावजूद, मसरूफ रहने के बावजूद भी अपने काम करती रहती थी। अल्लाह ताला को सेहत कामला अता करे। हमारी एक और आमीन बहुत प्यारी सी दोस्त ताहिरा नसीम साहिबा जो कि रेगुलर होमवर्क भेजने वालों में से हैं। वालेकुम अस्सलाम। जी, माशाल्लाह इस कोर्स से हमने बहुत कुछ सीखा है। बड़े बिजी भी रहते थे लेकिन इतनी ज़्यादा मोहब्बत हो गई इसके साथ कि काम ज़रूर करना है, होमवर्क मेरे यार में सब में लास्ट में मैं ही भेजती थी शायद, लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला तौफीक देता था। तो बड़ा कुछ सीखा जो मेरी बहनों ने इतना शेयर किए हैं, ये सारे पॉइंट्स जो हैं हमने सब्र, कनायत, दूसरों को देने के बारे में बहुत सी चीज़ें जो हैं अपनी अपनी माओ के किरदार से हमने सीखी। आपने इतने अच्छे तरीके से हमें बताया, इतने अच्छे तरीके से, वो बहुत अच्छा लगा। और बहुत सी चीज़ें जो सीखी हैं अल्लाह ताला जो है इनमें से हमें तौफीक दे कि हम इस पे अमल कर सकें, और आमीन। आइंदा भी आपके साथ भी जुड़े रहें। तो बड़ा मज़ा आया बहुत ज़्यादा, यानी कि इतनी मोहब्बत हो गई थी इसके साथ कि काम जो है बेशक रात को भी करना करना जरूर है, बहुत देर से भी करें, 12 बजे भी करें, तो बहुत कि कोई हमारी जैसे ये मेरी बहन बता रही थी कि कोई मिस ना हो जाए, ये शौक होता था कि मिस ना हो जाए हमारा कोई भी क्विज़ होमवर्क जो है। तो अल्लाह ताला तौफीक दे हमें कि हम इस पे अमल कर सकें। आमीन सुमा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैंने इस सेशन में बहुत कुछ सीखा है, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, और आपको अल्लाह ताला इसका जजाए खैर अता फरमाए। आपकी कोशिशों से और आपकी हिम्मत से हम लोगों ने भी ये जो अजवाज मुतरात के बारे में पढ़ा है, और यही कोशिश होने जब हर हालत में अल्लाह ताला का सब्र सब्र की दुआ करनी चाहिए और शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह ताला की। जैसे हबीबा रज़ी अल्लाह ने सुना था कि आप 12 रकत पढ़ें तो आपको जन्नत में मैल आता होगा, इस तरह मैं भी कोशिश करनी चाहिए कि हमें अपनी इबादत में ऐसी इबादत करें कि हमें भी अल्लाह ताला जन्नत में जगह अता फरमा दे, और हमारे गलतियों पर अल्लाह ताला माफ़ी फरमाए। अगर गलती हो जाए किसी से, अगर कोई से नाराजगी हो जाए तो हमें फौरन माफ़ी मांगनी चाहिए और सब्र से काम लेना चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, सिर्फ अल्लाह ही पे भरोसा करना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। सब परेशानियों तकलीफों का हल सिर्फ अल्लाह के पास है, अल्लाह की याद में है, और अल्लाह ताला ही के तरफ हमको हर चीज वो नेमत अता होती है जो हमारे हक में बेहतर होती है। अल्लाह ताला हमें इस पे अमल की तौफीक अता फरमाए, और हमें अपने बच्चों को भी इस रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए, और उनको आने वाली जिंदगी में वो सब अल्लाह ताला करे जो उनके हक में बेहतर हो, और अल्लाह ताला से ये दुआ है कि आने वाली जो नस्लें हैं हमारी वो अल्लाह ताला इन अजवाज मुतरात के मुताबिक जिंदगी गुजारने की उनको तौफीक अता फरमाए। जैसा अल्लाह हाँ ताला
भैया की बहुत खूबसूरत शेयरिंग है, और ये वाली हमारी बहन जो है इनके बारे में बताना चाहूंगी, माशाल्लाह बहुत ही इबादत गुजार, कुरान को पढ़ने वाली, बहुत कसरत से अल्लाह को याद करने वाली है। और आपसे रिक्वेस्ट है सबसे कि मेरे लिए स्पेशल दुआ करिएगा, इस सफर में कोई गलती हो गई, कोई कोताही हो गई, कोई इंसान खता का पुतला है, और मैं तो बहुत ही एक कहते ना कमतर इंसान हूँ, ये अल्लाह सुभान है उसी का करम है मेरे पे जिसने मुझे ये तौफीक दे दी, वरना मैं तो इस काबिल बिल्कुल नहीं हूँ। आप तमाम बहनों का, तमाम बच्चियों का बहुत शुक्रिया जो इस सफर में हमारे साथ रही, अपने होमवर्क्स, अपनी असाइनमेंट सबमिट कराती रही और मुझे इनकरेज करती रही कि नो मैटर वॉट, जो भी मसले आते हैं जिंदगी में, जिंदगी नाम ही तकलीफों का, मसाइल का है, चलते जाना है, रुकना नहीं है। तमाम इनकन्वीनियंस जो ड्यूरिंग द कोर्स आपको हुई मेरी तरफ से या किसी वजह से भी, मैं उसके लिए बहुत माजरत ख्वाह हूँ। पूरी कोशिश ये थी कि सेशन ऐसे हेल्ड किया जाए कि हम उसको आजकल के दौर के मुताबिक हम उसे कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, उस तरह से डिजाइन किया जाए कि बहुत आसान अल्फाज में आपको समझ आ जाए। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से अपनी माओ के बारे में बहुत सी बातें पता चली होंगी, और मेरी ये ख्वाहिश है कि जितने लोग इस सफर में हमारे साथ जुड़े हैं और जो नहीं भी जुड़े, आगे और ये सफर अल्लाह ताला बढ़ाता जाए, अमातुल इलेह की फैमिली को अल्लाह सुबहान ताला और बढ़ाता जाए, और ये खानदान इतना बड़ा हो जाए और इतने अमल करने वाला हो जाए कि कल कयामत के दिन एक अमातुल इलेह का, अल्लाह के गुलामों का ग्रुप एक अलग खड़ा हो। अल्लाह सुबहान ताला से दुआ कर लेते हैं। या अल्लाह, या गफूर रहीम, या अरहम राहिमीन, ये तेरा करम, तेरे खास रहमत है कि तूने हम सबको तौफीक दी कि हम अपनी माओ के बारे में जान सके, उनको पहचान सके। या अल्लाह, हमने उनके बारे में जो कुछ सीखा उसको अमल में ढालने की हमें तौफीक देना। या अल्लाह, कल को हम अपनी माओ जैसे नहीं बन सकते तो करीब करीब बहुत सब्र वाले हो जाएं कि कल जब हम उनके सामने हाजिर हों तो हम फखर से कहें कि हम आपकी बेटियां हैं, और वो फखर से कहें कि हाँ जी, हम तुम्हारी माए हैं। या अल्लाह, ये सफर कभी ना खत्म होने वाला हो, हम हमेशा अल्लाह सुबहान ताला आपकी जात से, इस कुरान से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़े रहें। या अल्लाह, हमारी जिंदगियों को खैर बरकत वाला बनाना। या अल्लाह, इस दुनिया की आजमाइशों में हमारे लिए आसानी करना। या अल्लाह, हमें सबर करने वाला, कनात वाला बनाना। या अल्लाह, हमें मुश्किलात पे सबर करने वाला और बेहतरीन फैसले करने वाला बनाना। या अल्लाह, तमाम बच्चियों के नसीब अच्छे करना। या अल्लाह, जिनकी माएं रिश्तों के लिए परेशान हैं उनको बेहतरीन रिश्ते अता करना। या अल्लाह, पर्देदार खातूनों को ऐसे शोहर देना जो उनके पर्दे की कदर कर सके। या अल्लाह, हमारे शोहरों को, हमारे बच्चों को, हमारे तमाम उम्मते मुस्लिमा के मर्दों को दीनदार खातूनों की कदर करने की तौफीक अता फरमाना। उनको ऐसा बनाना कि वो उनके लिए आसानियां पैदा करे। और या अल्लाह, हमारी तमाम बेटियों, बहनों, उम्मते मुस्लिमा की खातूनों को पर्दा करने वाली, शर्मो हया वाली, अपने आप को ढांपने वाली बनाना। या अल्लाह, फितनों का दौर है लेकिन फितने हमेशा से थे, हमेशा रहेंगे। या अल्लाह, हमें फितनों से दूर रखना, हमें शैतान के शर से दूर रखना, हमें बुरी महफिलों से, बुरे लोगों से दूर रखना। या अल्लाह, हमें अच्छे दोस्त अता फरमाना, हमें अच्छे काम करने वाले, अच्छे कुलीग्स अता फरमाना। या अल्लाह, हमें रिस्के हलाल कमाने की तौफीक अता फरमाना। या अल्लाह, ये दुनिया कैद खाना है, हम बेहतरीन तरीके से अपना वक्त इसमें गुजार के निकल जाएं। या अल्लाह, हमसे हर किस्म का हराम काम दूर कर देना। या अल्लाह, हमें अपने नफ्स के हवाले ना करना। या अल्लाह, हमें एक दूसरे का खैर ख्वाह बनाना। या अल्लाह, जितने लोग बीमार हैं उन्हें सेहत कामला अता फरमाना। तमाम लोगों के वालिदैन को लंबी जिंदगी, सेहत अता फरमाना। या अल्लाह, जिनके वालिदैन इस दुनिया से गुजर चुके हैं, या अल्लाह, उन्हें जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाना। या अल्लाह, जो जो अपनी जिस आजमाइश में, जिस तकलीफ में मुब्तला है, या अल्लाह, उसको उससे रिहाई अता फरमाना। या अल्लाह, कई दफा अपने रिश्ते ही इतने जालिम हो जाते हैं कि उनका दुख बर्दाश्त नहीं होता। या अल्लाह, तमाम लोगों के लिए आसानी पैदा करना। या अल्लाह, तमाम लोगों की औलादों को इस्लाम पे चलने की तौफीक अता फरमाना। उनको ये हकीकत, हमारे बच्चे पहचान जाएं कि इस्लाम की और अल्लाह के हुक्म की अतात के अलावा कोई ऐसी राह नहीं है जो हमें आजाद करेगी, जो हमारे लिए बेहतर है। या अल्लाह, किसी को औलाद का दुख ना दिखाना। या अल्लाह, जिस जिसने दुआ के लिए कहा है, तमाम लोगों की जायज ख्वाहिशात को पूरा करना।
या रबुल इज्जत, इस दुनिया में हम आए हैं, अपनी कोशिश करके चले जाएंगे, या अल्लाह एक छोटी सी कोशिश है, इसमें जितनी गलतियां कोताहियां हुई हैं वो मेरी तरफ से हैं, या अल्लाह उसको माफ़ फरमाना, या अल्लाह मेरी उस पर पकड़ ना करना, या अल्लाह मेरे मुँह से कोई ऐसा लफ्ज़ निकल गया हो जिससे किसी की दिल शिकनी हो, कोई गलत बात हो, या अल्लाह उसे माफ़ फरमाना, या अल्लाह मुझे तौफीक देना कि हम इन सफ़रों को जारी रखें, इन सफ़र में आगे बढ़ते जाएँ, या अल्लाह तमाम लोगों की जायज़ ख्वाहिशात को कबूल फरमाना, आमीन या रब्बुल आलमीन। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट कोर्स की जल्द अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। और ये सफर अभी खत्म नहीं हुआ, इस वीक का होमवर्क और टेस्ट अभी बाकी है, तो सब लोग बिल्कुल एक्टिव रहिएगा और जरूर अटेम्प्ट करिएगा और कोशिश करिएगा कि एक दूसरे के लिए आसानी करें। मुझे दुआओं में बहुत याद रखिएगा। سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته